Worried about your biology preparation for CSIR NET, GATE, DBT JRF, NEET, IIT JAM, MSc, BSc, etc.? Join the channel for the one-stop solution for the free and complete preparation of all your exams. मैं दीपशिखा गोस्वामी बनाऊंगी आपकी प्रिपरेशन को आसान। हाय एवरीवन, ये आप लोगों के लिए एक बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही अमेजिंग सॉर्ट ऑफ इनिशिएटिव है। इसमें हम कोशिश ये कर रहे हैं कि आप लोगों के साथ में हम जितने भी क्वेश्चंस हैं जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस से मिल रहे हैं, या वो चाहे वो CSIR के हो, चाहे वो DBT के हो, चाहे वो किसी और एग्जामिनेशन के हो, बट आई प्रोबेबली विल ट्राई कि हम स्टिक करें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे और उनके डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन पार्ट आपको दिए जाएँ, प्लस उसको एक टेस्ट के फॉर्मेट में आपके साथ में शेयर किया जाए। तो 10 क्वेश्चंस हर एक टेस्ट में, हर एक दिन के वीडियो में शेयर किए जाएंगे आपके साथ में। पहले 10 क्वेश्चंस होंगे, 30 सेकंड का आपको टाइम मिलेगा, आप पॉज कीजिए वीडियो को, इस वीडियो के अपना अपने क्वेश्चन का आंसर दीजिए साथ साथ में चैट बॉक्स में। एट द एंड ऑफ द क्वेश्चंस जब आंसर आपके साथ में शेयर किए जाएंगे, आपको एक्सप्लेन किए जाएंगे, उसके बाद में आप बताइए कि आपका स्कोर टोटल कितना रहा। और जो टॉप 3 विनर्स होंगे उस दिन के, जिनके सबसे अच्छा स्कोर रहेगा, उनका जो नाम है टॉप 3 बच्चों का, वो नेक्स्ट डे की कम्युनिटी पोस्ट में यूट्यूब इसी चैनल पर शेयर किया जाएगा। सो आई होप कि ये वीडियो, ये जो इनिशिएटिव है, आप लोगों के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग रहे, बहुत ही हेल्पफुल रहे, एंड आप इससे मैक्सिमम अचीव कर पाएँ। एंड आई एम श्योर कि अगर आप इसे रेगुलरली करेंगे तो योरसेल्फ विल बी एबल टू सी द चेंज कि आपके परफॉर्मेंस में, आपकी तैयारी में कितना पॉजिटिव चेंज आ रहा है। तो मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, और इस वीडियो को एंजॉय कीजिए। थैंक यू सो मच एवरीवन, टेक केयर, बाय। ऑल्सो डू नॉट फॉरगेट टू लाइक द वीडियोज, शेयर द वीडियोज एंड सब्सक्राइब द चैनल। बाय एवरीवन। हाय फ्रेंड्स, दिस इज द सेकेंड वीडियो ऑफ द वीडियो लेक्चर सीरीज ऑफ CSIR NET जून 2021 क्वेश्चंस। So this will be second video. So from in this video, we'll be mostly solving from question number 31 to 40. Okay. So let's get started with our question. So the first question, as usual, I'm going to display the question and then give you a time of 30 seconds, and then to the next question. At the end of all 10 questions, we are going to discuss the solution. Okay, so after explaining each of the question, you need to solve the question and need to answer in the chat box. Okay, or rather you can pause and solve the question. If 30 seconds is not enough for you, then solve the question and then answer in the chat box. Okay, chalo, let's get started with the first question. Our first question is this, and the time starts now. If you get the answer, you can answer in the chat box. Yeah, done with it. Now the second question. So your time starts now. You can pause the video and solve, and you can even answer in the chat box. Okay, so done with this question. So the third question is, your time starts now. Some questions are direct questions which you need to see and answer. There's no kind of explanation for that, because you need to remember some facts in our syllabus.
some questions are actual direct question. Okay. Done. So next question, and your time starts now. क्वेश्चंस ऐसे होते हैं कि आपको चीजें सिर्फ याद रखना होता है, जैसे ये क्वेश्चन है, इसमें कुछ कॉन्सेप्ट है सच नहीं है. ओके, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन एंड योर टाइम स्टार्ट्स नाउ. ये एक ऐसा क्वेश्चन है जिसमें थोड़ा आपको याद रखना पड़ता है कि इसमें क्या आएगा, इसमें क्या आएगा, आरटीके में कौन सा आएगा, नॉन आरटीके में कौन सा आएगा. Most of the part B question are kind of direct question, so don't expect too much of conceptual and experimental or research based question in part B. It would be mostly I'm not talking about whole time, mostly it would be a direct question or factual question or a kind of informative question. So next question and your time starts now. It's okay, you can pause the video and then you can solve it and then you can answer. There's no hard and fast rule that you need to solve it in 30 seconds. 30 seconds mein nahi mila, so it's okay. Time lagta hai cheezon ko karne ko, kaun se question mein, not all questions. Okay, next question, your time starts now. कोई कोई क्वेश्चंस रीसेंट रिसर्च में भी आते हैं, जैसे इन डेप्थ उसका कॉन्सेप्चुअल रिसर्च नहीं होता है, जस्ट उसका एक फैक्चुअल पार्ट पूछा जाता है. जैसे ये एक क्वेश्चन है जो रीसेंट रिसर्च के बारे में है. Done. Let's move on to the next question. Your time starts now. Developmental biology question, important question. You need to remember something in developmental biology too, right? Next question. Your time starts now. Same developmental biology question. डेवलपमेंटल बायोलॉजी का रिटेल यू डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, इतना ज्यादा भी दिमाग नहीं लगाना होता, कभी कभी तो उसमें ही होता है, जैसे हमें थोड़े थोड़े पता करना पड़ता है, थोड़े थोड़े फैक्ट एंड क्वेश्चन में ही होते हैं, मुझे तो ऐसे ही लगता है बट पता नहीं. नेक्स्ट क्वेश्चन एंड लास्ट क्वेश्चन and your time starts now. Make sure आप every correct question को खुद को 2 marks दोगे part D में, और every wrong question part D में -half करोगे from the all corrected one. और पार्ट सी में +4 दोगे और रॉन्ग वन में -1 दोगे फ्रॉम द करेक्टेड मार्क्स.
डन। सो हम अभी सॉल्यूशन डिस्कस करेंगे। सो फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन 31 था, राइट? फर्स्ट क्वेश्चन, सीम्स टू बी दिस इज द 31, या ओके। सो 31st क्वेश्चन और फर्स्ट क्वेश्चन ऑफ द डे, दीज ऑल ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट अबाउट बैक्टीरियल ट्रांसक्रिप्शन टर्मिनेशन आर ट्रू। फिर इसमें बैक्टीरियल ट्रांसक्रिप्शन टर्मिनेशन के बारे में पूछा गया है, आर ट्रू एक्सेप्ट, मतलब इसमें हमें एक फॉल्स को ढूंढना है, बाकी सारे ट्रू होंगे। ओके, सो ऑप्शन रीड्स लाइक सम टर्मिनेटर सीक्वेंस रिक्वायर्स रो प्रोटीन फॉर टर्मिनेशन। तो मुझे जितना ऑप्शन ऊपर ऊपर से जितना दिख रहा है उसमें से मुझे पता चल रहा है कि ये रो डिपेंडेंट और रो इंडिपेंडेंट की बात हो रही है। रो कहाँ है मेरा पेन टैब, पेन। सो बात हो रही है रो डिपेंडेंट, डिपेंडेंट को मैं सिर्फ डी लिख रही हूँ, और रो इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट को सिर्फ आई लिख रही हूँ। रो इंडिपेंडेंट को इंट्रिंसिक भी कहा जाता है। ओके, सो इसमें बोला है कि सम टर्मिनेटर सीक्वेंस रिक्वायर्स रो प्रोटीन फॉर टर्मिनेशन, सम टर्मिनेटर सीक्वेंस रिक्वायर्स रो प्रोटीन फॉर टर्मिनेशन। या दिस इज ट्रू, दिस कैन बी कंसिडर्ड एज ट्रू। इन्वर्टेड रिपीट्स एंड टी रिच नॉन टेम्पलेट स्ट्रैंड डिफाइंस इंट्रिंसिक, इंट्रिंसिक मतलब इंडिपेंडेंट, मतलब रो प्रोटीन की जरूरत नहीं है। तो उसमें इन्वर्टेड रिपीट्स होते हैं जो टी रिच नॉन टेम्पलेट स्ट्रैंड होते हैं। हाँ, वो बराबर है। वॉट इफ यू आर कंफ्यूज अबाउट टी रिच नॉन टेम्पलेट स्ट्रैंड, देन सी इन्वर्टेड रिपीट्स यूजुअली होते हैं आर एन ए, सो वो यूजुअली होते हैं यू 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 यू, ये हो गया आर एन ए, ये इन्वर्टेड रिपीट्स है। इसका ये टेम्पलेट से अगर बना होगा तो उसका उसमें क्या होगा, टेम्पलेट, आई एम जस्ट राइटिंग टेम्पलेट, आई वॉन्टेड टू राइट टेम्पलेट। ओके, उसमें क्या होगा सीक्वेंस, कॉम्प्लीमेंट्री ए ए ए ए, ये डीएनए सीक्वेंस की बात करिए। ओके, ये डीएनए है, ये डीएनए का टेम्पलेट है जिसने यू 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 इन्वर्टेड आरएनए बनाया। इसका नॉन टेम्पलेट क्या होगा, नॉन टेम्पलेट को मैं मेंशन कर रही हूं एज एन टी, और इसका नॉन टेम्पलेट क्या होगा टी, सॉरी टी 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 टी। सो इन्वर्टेड रिपीट्स एंड टी रिच नॉन टेम्पलेट स्ट्रैंड डिफाइंस इंट्रिंसिक, इंट्रिंसिक इंडिपेंडेंट ऑफ, इंडिपेंडेंट ऑफ द रो प्रोटीन, उसमें इन्वर्टेड रिपीट्स होते हैं हाँ, और उसके नॉन टेम्पलेट में टी रिच होता है। ओके, देन इवन दिस इज अ करेक्ट वन। थर्ड वन, रो डिपेंडेंट टर्मिनेटर मे पोसेस इन्वर्टेड रिपीट्स, या इसमें क्या बोला है मे पोसेस, मे पोसेस क्या है मे, तो दिस कैन बी अ करेक्ट आंसर, मतलब ऐसा वैसे ऑप्शन पढ़ के भी ये करेक्ट लग रहा है, और मे ये सारी चीज हमेशा यूजुअली, हमेशा नहीं यूजुअली करेक्ट ही होता है। नस ए इज नेसेसरी फॉर, नस इज अ काइंड ऑफ प्रोटीन एंड इज नेसेसरी फॉर इंट्रिंसिक ट्रांसक्रिप्शन टर्मिनेशन। इंट्रिंसिक मतलब इंडिपेंडेंट ऑफ रो प्रोटीन, इंडिपेंडेंट, अगर ये इंडिपेंडेंट है ऑफ प्रोटीन तो ये नस से क्या कर रहा है, तो मतलब देयर इज सम झोल इन दिस, सो दिस इज रॉन्ग। सो व्हाट वी वर सपोज टू फाइंड, सॉरी ओके, व्हाट वर वी सपोज टू फाइंड, एक्सेप्ट द रॉन्ग वन, सो द आंसर इज डी फॉर दिस। ओके, द आंसर इज डी फॉर दिस। So, next question. Which one of the following protein is essential for both initiation of DNA replication as well as continued advance of the replication fork? मतलब ये थोड़ा एक factual question है, the molecular biology का replication part में आपने अगर पढ़ा होगा तो आपको याद हो, आपको पता होगा कि इनमें से CDC45 ऐसा है जो initiation में भी use होता है, I'm writing initiation as INI, एंड माइग्रेशन में भी यूज होता है एमसीएम के साथ। आई हैव पुट अप कॉन्सेप्चुअल स्लाइड ऑन दिस, यू कैन रीड इट, आई विल कीप अ होल्ड फॉर 5 seconds एंड देन, और रादर यू कैन पॉज एंड रीड इट एंड देन यू कैन मूव अहेड। सो आंसर इज CDC45 बेसिकली, जो हमें इनिशिएशन में भी यूज होता है एंड फॉर द माइग्रेशन में भी यूज होता है।
हेलिकेज के साथ. ठीक है, डन. नेक्स्ट मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 33. That is the third question of the day that reads, which one of the following combination represents a major protein or protein complex involved in chromatin condensation in yeast and in human? Okay, so yeast में भी ढूंढना है, yeast का और human का. This was a direct question. इसमें कुछ explanation की जरूरत नहीं है. So sir complex yeast में and or human में HP1 sir. So there is no kind of explanation required. So your chromatin condensation जो yeast और human में सर कॉम्प्लेक्स और एच पी वन सर यूज होता है. नेक्स्ट क्वेश्चन, दैट इज फोर्थ क्वेश्चन ऑफ द डे, रीड्स, विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज कॉजेटिव एजेंट ऑफ फिलेरियासिस. सो इवन दिस इज अ काइंड ऑफ माइक्रोबायोलॉजी जूलॉजी काइंड ऑफ क्वेश्चन. तो इवन दिस इज अ डायरेक्ट क्वेश्चन, फैक्चुअल क्वेश्चन. इफ यू नो यू कैन आंसर, और नहीं आता है तो नहीं तुम आंसर कर सकते. तो आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज ब्रुगिया मलाई, इफ आई एम नॉट रॉन्ग विद द प्रोनाउंसिएशन. नेक्स्ट क्वेश्चन, question number 5 of the day, the cytoplasmic domain of the receptor of which of the following protein does not function as tyrosine kinase. So matlab RTK ke andar receptor mein tyrosine ke andar kaun sa nahi aata hai, mujhe itna pata hai ki mostly growth factors aate hai RTK ke andar, tyrosine kinase receptor ke andar. To main ye growth factor jo likha hai usko to main option cancel karungi kyunki main not bola hai. Ye to aata hai and insulin bhi aata hai. तो अगर मुझे पता भी नहीं था कि ये इसका आंसर नॉट में असियर ग्लाइको प्रोटीन है, तो कैंसलेशन करके ऑप्शन रीड करके कैंसिल करके मैं फाइनल आंसर डी में पहुंच सकती हूँ. ओके, डन विद दिस. क्वेश्चन नंबर 5 इज डन. क्वेश्चन नंबर 6, ट्यूमर आर जनरली क्लासिफाइड बाय, दिस इज द मोस्ट इजिएस्ट क्वेश्चन, अ काइंड ऑफ बोनस क्वेश्चन. सो ट्यूमर का क्लासिफिकेशन कैसा होगा, लेट्स रीड द ऑप्शन. द वायरस विच कॉज देम, ट्यूमर का क्लासिफिकेशन ऐसा नहीं होता है. द पर्सन हु डिस्कवर्ड देम, नहीं, बिल्कुल ही नहीं. द मेटास्टैटिक एबिलिटी, काइंड ऑफ नो. द टिश्यू और ओरिजिन, या कार्सिनोमा और एपिथेलियल का अलग सा, सार्कोमा, और कितने सारे अलग अलग है उसका, उसका सेल के ओरिजिन पे वो नाम दिया गया है, राइट. तो दैट्स व्हाई द आंसर इज द टिश्यू और सेल ऑफ ओरिजिन. गॉट इट, लाइक ओवेरियन कैंसर और लाइक मैंने बोला सार्कोमा या कार्सिनोमा या बहुत अलग अलग होता है, मेलानोमा, बहुत सारा. वो टिश्यू और सेल ऑफ ओरिजिन के हिसाब से होता है. नेक्स्ट क्वेश्चन, अ ब्रेक थ्रू इन कैंसर थेरेपी इज एक्सपेक्टेड वेयर टी सेल्स आर टेकन फ्रॉम पेशेंट आर मॉडिफाइड इन द लैबोरेटरी टू अटैक कैंसर सेल्स बिफोर री इन्फ्यूजन इन द पेशेंट. दीज टी सेल्स आर कॉल्ड, दिस इज द रिसेंट रिसर्च काइंड ऑफ क्वेश्चन. देयर इज नो मच एक्सप्लेनेशन टू बी नीडेड बिकॉज इसमें कुछ ऊपर मतलब फैक्चुअल क्वेश्चन है ये, इतना डिस्क्रिप्शन पूछा नहीं है, पाथवे वगैरह कुछ पूछा नहीं है. क्या पूछा, ब्रेक थ्रू इन, रिसेंट ब्रेक थ्रू है इन कैंसर थेरेपी इज एक्सपेक्टेड बाई टी सेल्स आर टेकन फ्रॉम द पेशेंट आर मॉडिफाइड. टी सेल्स को पेशेंट से निकाला गया है, मॉडिफाई किया गया है लैबोरेटरी में टू अटैक कैंसर सेल्स बिफोर री इन्फ्यूजन इन द पेशेंट इट सेल्फ. ओके, तो टी सेल्स को निकाला गया, मॉडिफाई किया गया है एंड देन वो री इन्फ्यूजन के पहले उसे ऐसा मॉडिफाई किया गया ताकि वो बॉडी पेशेंट के इसमें वो कैंसर सेल्स को मार डाले. तो दीज टी सेल्स आर कॉल्ड काइमेरिक एंटीजन रिसेप्टर टी सेल्स. गॉट इट, डन. सो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 8 ऑफ द डे, डेवलपमेंटल बायोलॉजी क्वेश्चन, सीम्स टू बी गैस्ट्रोगेशन वगैरह ऑर्गेनाइजर. मुझे ऊपर ऊपर से क्वेश्चन देख के पता चल रहा है ये डेवलपमेंटल बायोलॉजी क्वेश्चन है. So the question reads like, which one of the following statement with respect to development in amphibians is correct? Okay, amphibians के बारे में पूछा, answer करना है मुझे. तो ऐसे questions जहाँ पे बड़े-बड़े options होते हैं, make sure कि तुम छोटे-छोटे answer option को पहला read करो and then जो नहीं है उसे cancel करते जाओ, ताकि तुम्हें वो अगर answer छोटे ही line में है तो पहला ही तुम्हें दिख जाए, पता चल जाए. Okay, वो बात की story है कि बड़े वाले option में ही answer है, but पहला हम छोटे वाले को पढ़ेंगे. विल गो फॉर स्मॉल स्मॉल स्टेप फर्स्ट. ओके, सो आई विल गो फॉर बी ऑप्शन फर्स्ट. ऑर्गेनाइजर इंड्यूसेस न्यूक्लियस सेंटर, नो, उल्टा, न्यूक्लियस सेंटर इंड्यूसेस ऑर्गेनाइजर. सो दिस टर्न्स आउट टू बी अ रॉन्ग वन. ऑर्गेनाइजर इज फॉर्म बाय द एक्युमुलेशन ऑफ बीटा कैटेनिन. दिस समवेयर इज राइट बट नॉट 100% राइट, बिकॉज
न्यूक्यूब सेंटर में, न्यूक्यूब सेंटर जो होता है उसमें बीटा कैटेनिन का अक्यूमुलेशन होता है. सो दिस टर्न्स आउट टू बी अ रॉन्ग. इन द एब्सेंस ऑफ बीटा बीएमपी इनहिबिटर एक्टोडर्मल सेल्स फॉर्म्स न्यूरल ट्यूब. नो, बीएमपी इनहिबिटर के ही प्रेजेंस में न्यूरल ट्यूब फॉर्म होता है. सो फाइनल हमें ये पता चला कि ये तीनों रॉन्ग है, मतलब अल्टीमेटली आंसर ये ही होना चाहिए. पर चलो पढ़ के देखते हैं. गैस्ट्रुलेशन बिगिंस विद इमेजिनेशन ऑफ बॉटल सेल्स फॉलोड बाय कोऑर्डिनेटेड इन्वोल्यूशन ऑफ मेसोडर्मल प्रीकर्सर एंड एपिकोली ऑफ द प्रोस्पेक्टिव एक्टोडर्म. या यू नीड टू रिमेंबर दिस थिंग फॉर फ्यूचर. ऐसे क्वेश्चन थोड़ा ऊपर नीचे करके आया तो इमेजिनेशन बॉटल सेल्स का होता है, इन्वोल्यूशन होता है मेसोडर्म सेल्स का और एपिकोली होता है एक्टोडर्म सेल्स का. सो द आंसर टर्न्स आउट टू बी ए. नेक्स्ट क्वेश्चन, 39th क्वेश्चन. सो इवन दिस बीटा कैटेनिन वगैरह देख के मुझे तो इसकी याद आ रही है डेवलपमेंटल बायोलॉजी. लेट्स सी, ड्यूरिंग नॉर्मल डेवलपमेंट ऑफ सी आर्चिन बीटा कैटेनिन एक्यूमुलेट्स प्रीडोमिनेटली इन माइक्रोमियर विच आर फेटेड टू बिकम एंडोडर्म एंड मेसोडर्म. ओके, तो बीटा कैटेनिन है वो फेट उसका क्या है टू बिकम आई राइट ई एंड एम. ओके, एंडोडर्म और मेसोडर्म. इफ GSK3 इज ब्लॉक, तो अगर GSK3 को ब्लॉक किया गया, अगर आपको पता है इसका कॉन्सेप्ट, तो GSK3 ऐसा है, GSK3 एक ऐसा प्रोटीन है जो बीटा कैटेनिन को इनहिबिट करता है. तो अगर GSK3 ही ब्लॉक हो जाए, GSK3 ही अगर इसको ब्लॉक किया जाए तो मतलब बीटा कैटेनिन बढ़ जाएगा बिकॉज इट वोंट बी एबल टू इनहिबिट बीटा कैटेनिन. सो बीटा कैटेनिन विल रेस. तो बीटा कैटेनिन क्या बनाता है, एंडोडर्म और मेसोडर्म. चलो आगे क्या है देखते हैं. बीटा कैटेनिन एक्यूमुलेशन इन द न्यूक्लियर ऑफ द लार्ज माइक्रोमियर विल बी इनहिबिटेड लीडिंग टू फॉर्मेशन ऑफ समवेयर. डजंट फिट द कॉन्सेप्ट. नो, बीटा कैटेनिन विल अक्यूमुलेट इन न्यूक्लाई ऑफ ऑल ब्लास्टुला सेल लीडिंग टू एक्टोडर्म. नो, हमें मेसोडर्म और एंडोडर्म वाला फेट मिलने वाला है तो पॉइंट ही नहीं एक्टोडर्म का. नेक्स्ट वन, बीटा कैटेनिन विल अक्यूमुलेट इन न्यूक्लाई ऑफ ऑल ब्लास्टुला सेल लीडिंग टू एनिमल सेल गेटिंग मोर स्पेसिफाइड एज एंडोडर्म एंड मेसोडर्म. या ये क्वेश्चन में ही दिया था, तुम्हें सिर्फ ये कॉन्सेप्ट जानना था कि GSK3 क्या इनिबिट करता है, अगर उसे इनिबिट किया जाए तो क्या हो जाए. वो भी इसमें दिया गया था कि वो एंडोडर्म और मेसोडर्म बना सकता है. तो तुम्हें सिर्फ इतना ही जानना था कि GSK3 बीटा कैटेनिन को इनहिबिट करता है. तो द आंसर फॉर द क्वेश्चन इज सी. नेक्स्ट, इन विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेजेस ऑफ अरेबिडोप्सिस एम्ब्रियोजेनेसिस डू द विजिबल डिस्टिंक्शन हम डिस्टिंग्विश कर सकते हैं बिटवीन द एडैक्सियल एंड एबैक्सियल टिश्यू ऑफ द कॉटिलेडॉन बिकम इनिशियली अपेरेंट. तो हम हमें इतना पता है कि तीन स्टेजेस होते हैं, उसके बाद समथिंग एम्ब्रियोजेनेसिस होते हैं. एम्ब्रियोजेनेसिस का तीन स्टेज होता है, ग्लोबुलर, हार्ट शेप एंड टॉर्पिडो. इसमें क्या है विजिबल डिस्टिंक्शन. अगर मैंने ये कॉन्सेप्ट पढ़ा भी ना हो तो मुझे इतना थोड़ा इसमें पता चलेगा कि ये तीन स्टेज है, उसमें कुछ विजिबल होने में, कुछ विजिबल होना मतलब लास्ट वाला स्टेज इन्वॉल्व होगा, उस स्टेज में कुछ विजिबल होगा, राइट. तो अगर मैं ऐसा थोड़ा कॉमन सेंस भी लगा लू तो आंसर वुड बी टॉर्पिडो स्टेज. डन, आंसर इज सी. सो Done 10 questions. Now, next question from 41 to 50 will be there in the next video. So, do comment how did you like this and happy learning. Bye.